ना झुकने दिया तिरंगे को, ना युद्ध कभी भी हारे हैं। भारत माता तेरे वीरों ने ये दुश्मन चुन चुन कर मारे हैं। भारत माता तेरे वीरों ने ये दुश्मन चुन चुन कर मारे हैं। प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार, सभी को जय हिंद जय भारत। कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे। मैं सत्यदेव सिंह आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube चैनल, आपके अपने परिवार द लीडर डिफेंस फैक्ट्री पर। प्यारे साथियों, कई सारे बच्चों के मन में एक प्रश्न बहुत ज़्यादा चल रहा था कि सर, आर्मी क्लर्क ऑफिस असिस्टेंट का जो कट ऑफ है वो इस बार कितना जाएगा और अंतिम 15 से 20 दिनों में हम कैसे तैयारी करें। निश्चित रूप से ये एक ऐसा प्रश्न है जो कि लाजमी भी है और इसके बारे में चर्चा भी होनी चाहिए। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले एक बात मैं आपसे जरूर कहूँगा कि इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि जो अंत तक देखेगा वो अनंत तक जरूर पहुँचेगा। साथियों, अगर मैं सबसे पहले कुछ एग्जाम पैटर्न में जो चेंज हुए हैं उसे जानने से पहले हम सिलेबस के बारे में डिस्कस करते हैं कि आर्मी क्लर्क ऑफिस असिस्टेंट का सिलेबस क्या है। अगर मैं इसके सिलेबस की बात करूं तो आपका सबसे पहले इंग्लिश के 25 क्वेश्चंस होते हैं, 25 प्लस इंग्लिश के आते हैं। अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स के आपके मेरे बच्चे टोटल 10 क्वेश्चंस आते हैं। अगर मैं जीके की बात करूं तो जीके के 5 क्वेश्चंस आते हैं। अगर मैं साइंस की बात करूं तो साइंस के भी 5 क्वेश्चंस आते हैं। और लास्ट प्यारे बच्चों आपका बचता है कंप्यूटर। कंप्यूटर के भी आपके 5 प्रश्न आते हैं। यानी यहाँ से अगर आप देखेंगे तो टोटल आर्मी क्लर्क ऑफिस असिस्टेंट में 50 क्वेश्चंस आते हैं और एक क्वेश्चन 4 नंबर का होता है, यानी 200 मार्क्स का आपका पेपर होता है। अब ध्यान से ये समझिएगा कि ये जो क्लर्क है, ये जो सरकारी बाबू है, ये सच में वाइट कॉलर जॉब होती है। इसमें आपको बंदूक लेके नहीं खड़ा होना है, बल्कि तुम बढ़िया से एसी रूम में, एसी चैम्बर में बैठोगे और जो भी आएगा तुमसे बाबूजी कह के बात करेगा। और एक यूनिट में आर्मी के लगभग 25 से 30 आर्मी क्लर्क ऑफिस असिस्टेंट के बंदे होते हैं, जो कि 4 इनकी कोर होती है और उन 4 कोरों में डिवाइड होते हैं। कुछ राशन पानी का हिसाब रखते हैं, कुछ सैलरी और लीव के जितने भी सोल्जर्स हैं, ऑफिसर्स हैं, उनका हिसाब किताब रखते हैं, कुछ ट्रांसफ़र का हिसाब किताब रखते हैं। तो इनकी जो जॉब होती है वो बड़ी ज़बरदस्त होती है। और मैं आपको इनका एक बहुत सीक्रेट बात बता दूं, ये वो जॉब है जिसमें आपके लिए अलग से मैस होती है। मतलब जितने भी सरकारी बाबू हैं उनके लिए अलग से मैस की सुविधा होती है। तो ये बड़ी ज़बरदस्त जॉब होती है और क्लर्क वाले अलग ही हैंडसम दिखते हैं। अब इस जॉब के बारे में मैं एक बात जरूर कहूँगा, मुझे तो कभी कभी लगता है कि एसएससी सीजीएल और क्लर्क, आर्मी क्लर्क दोनों को बराबर कर दिया है। इसके अगर मैं एग्जाम प्रोसेस की बात करूं, सिलेक्शन प्रोसेस, तो सबसे पहले आपका ऑनलाइन एग्जाम होता है और साथ साथ में आपका टाइपिंग टेस्ट होता है। सेकंड, आपका मेरे बच्चे यहाँ पर फिजिकल होता है। फिजिकल के बाद आपका तीसरा जो है वो मेडिकल होता है। और एक इन्होंने एग्जाम और जोड़ दिया इसमें, एडेप्टेबिलिटी टेस्ट, जिसको आप अनुकूलनशीलता परीक्षण भी कहते हैं। ठीक है। लास्ट में आपका होता है मेरे बच्चे फाइनल मेरिट लिस्ट। अब एक इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये जितनी भी चीजें आप देख रहे हैं 1 2 3, ये सारी आपकी क्वालिफाइंग होती है। फाइनल मेरिट लिस्ट जो है वो केवल ऑनलाइन एग्जाम के बेस पर बनती है। यानी ये तो आपको क्लियर होगा कि आपके लिए मेन है एग्जाम। अगर आप ये एग्जाम में बढ़िया स्कोर करते हैं तो आप आराम से सरकारी बाबू बन सकते हैं, क्योंकि फिजिकल में भी अब आपकी जो रनिंग है वो मेरे बच्चे 6 मिनट 15 सेकेंड कर दी गई है। मतलब आपको ये भी केवल क्वालिफाई करनी, इसके नंबर नहीं जुड़ते हैं, इसके कोई मार्क्स नहीं जुड़ते हैं। अब बात आती है मेरे बच्चे कि सर एक बात बताओ कि इस बार कट ऑफ हाई क्यों जाएगी, आखिर क्या रीजन है? क्या सच में कट ऑफ हाई जाने वाली है? बिल्कुल मेरे बच्चे, क्यों जाने वाली उसका रीजन समझो। अब की बार सबसे बड़ी बात है कि एग्जाम में पहली बार निगेटिव मार्किंग नहीं है। नो निगेटिव मार्किंग। पहले तो आपका 1/4 की निगेटिव मार्किंग थी, इस बार निगेटिव मार्किंग नहीं है। और अगर मैं प्रीवियस ईयर कट ऑफ की बात करूं, प्रीवियस ईयर का जो कट ऑफ था वो 35 था। मतलब जिसके 35 क्वेश्चन सही थे उसका फाइनल सिलेक्शन हो गया था। निगेटिव मार्किंग नहीं है।
दूसरा, अब की बार रनिंग की टाइमिंग बढ़ाई गई है 6 मिनट 15 सेकेंड। तो जो यहाँ पर एयरफोर्स वाला बच्चा था, साथ में नेवी वाला बच्चा था, उसने भी अब की बार आर्मी क्लर्क ऑफिस असिस्टेंट में फॉर्म फिल किया है। मतलब ये सिंपल सी बात है कि जो कट ऑफ है वो आपका हाई जाएगा पिछले की तुलना में। तो अगर मैं इसके अनुमानित को कट ऑफ की बात करूं तो 38 क्वेश्चंस आप लगभग मानकर चलिए, यानी आपको 40 स्कोर करना है, मतलब 160 नंबर आपको लाने हैं। तब आप अपने आप को मानकर चलिए कि आपका आर्मी क्लर्क ऑफिस असिस्टेंट में फाइनल सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। अब अगली बात आती है कि सर टाइपिंग टेस्ट की बात करें कि सर टाइपिंग टेस्ट का क्या सीन है। तो देखो, मैं आपको कई बार बता चुका हूं, टाइपिंग टेस्ट में 30 वर्ड पर मिनट टाइपिंग टेस्ट आपकी स्पीड हो गई, साथ साथ में आपकी 100% एक्यूरेसी हो गई, साथ साथ में आपका 1500 की स्ट्रोक हो गया। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें आपको बैक स्पेस भी मिलेगा। और टाइपिंग के बारे में मैंने पूरी वीडियो आप सभी को बना रखी थी कि टाइपिंग की अगर बात करेंगे तो आपके दो तो यहाँ पर टेस्ट होंगे, मतलब 2 आपके मॉक टेस्ट होंगे, जिसमें अगर कोई भी दिक्कत होती है कीबोर्ड वगैरह में तो चेंज कर सकते हो। लास्ट में आपका 10 मिनट का एक फाइनल मॉक टेस्ट होगा। प्यारे बच्चों, बात आती है कि सर क्या ये संभव है कि जो भी हमारे पास 10 जुलाई को हमारा आर्मी क्लर्क का एग्जाम है, क्या 10 जुलाई तक हम ऐसा कुछ पढ़ लें जिससे हमारा फाइनल सिलेक्शन हो जाए? साथियों, कोई बड़ी बात नहीं है। मैं आपको एक बात लिख कर दे रहा हूं, आप जो इतने सब्जेक्ट देख रहे हैं, केवल एक काम करना, आर्मी क्लर्क भाई सत्यदेव सर यूट्यूब पर डाल लेना, ठीक है। इसके बाद फिर पहले ये आर्मी क्लर्क भाई सत्यदेव सर यूट्यूब पर डालना और द लीडर डिफेंस फैक्ट्री पर जाना, शॉर्ट वीडियो में स्क्रॉल करना लास्ट तक, ठीक है। पहले ये देखना है, इसके बाद आगे बढ़ना है। आपको पता चल जाएगा कि सरकारी बाबू सच में कैसे बनते हैं। आपको सैकड़ों वीडियो मिल जाएंगी हमारे चैनल पर जिनमें बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। मैं अगर तुम्हें एक बहुत सीधी सीधी बात बता दूं, अगर 100 आर्मी क्लर्क हर साल, एक एग्जांपल दे रहा हूं, 100 में 50 प्लस हमारे रहते हैं, 50 में पूरा बंटवारा होता है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल तय है कि सरकारी बाबू तो बनने से कोई नहीं रोक सकता। अच्छा, अब आर्मी क्लर्क जॉब लेना इजी क्यों है? क्योंकि इंग्लिश अकेले आपके 25 क्वेश्चन आ रहे हैं और 25 में जो बच्चा 23-24 सही करता है उसका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। मैं 23-24 नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं 25 में 25। अगर आप अंतिम कुछ दिनों में अगर सिर्फ जबरदस्त तरीके से इस टाइम टेबल को फॉलो कर लेते हैं, सुबह 7 बजे वोकैब प्लस पैसेज, 8 बजे आपका सुबह मॉक टेस्ट, इसके बाद मेरे बच्चे 12 बजे आप सभी की कंप्यूटर की क्लास, फिर शाम 5 बजे आप सभी की मैथ्स की क्लास, फिर शाम 6 बजे आप सभी की इंग्लिश की क्लास, इसके बाद शाम 7 बजे आप सभी की जीके की क्लास, जीके जीएस, और लास्ट में आपका साइंस विज्ञान का ज्ञान आपका रहता है, जो कि आपके साइंस की क्लास। इंग्लिश ये आपको मैं पढ़ाऊंगा क्या, कंप्यूटर आपको शालिनी मैम, मैथ आपको गौरव सर, ठीक है, जीके जीएस शालिनी मैम पढ़ा रही है और साइंस आपके बॉबी सर पढ़ा रहे हैं। मेरी जितनी टीम है, मैं आपको एक बहुत बड़ा एग्जांपल बताता हूँ। अप्रैल में वैकेंसी आई थी, अभी जून चल रहा है, पिछले 1.5 से 2 महीनों में हमारे एप्लीकेशन पर 7,000 बच्चों ने हमारे साथ जुड़कर तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आर्मी वाले बच्चे भी हैं, नेवी वाले भी हैं, एयरफोर्स वाले भी हैं। 42,000 यूट्यूब पर हम बच्चों तक पहुंच चुके हैं। मतलब हमने इस चीज को सिद्ध किया है कि मेहनत का अगर दूसरा नाम कोई है तो द लीडर डिफेंस फैक्ट्री टीम है। प्यारे बच्चों, मैं फिर से कहूंगा कि आप सभी
इस टाइम टेबल को ज़बरदस्त तरीके से फॉलो करो, यही आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाने वाली है। तो जुड़े रहिए, बने रहिए। साथ साथ में हमारे मॉक टेस्ट भी चल रहे हैं। जो भी बच्चा अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप पर नहीं जुड़ा है, जिसमें सैकड़ों बच्चे क्लर्क वाले जुड़े हैं, इस नंबर पर आप मैसेज कर लेना। और हमारा एप्लीकेशन है द लीडर एजुकेशन, प्ले स्टोर पर जाना, इस एप्लीकेशन के साथ जुड़कर आप तुरंत हमारे साथ जुड़कर मेरे बच्चे यहाँ पर जुड़ सकते हैं। और यहाँ पर सारे ऑल इंडिया फ्री मॉक टेस्ट चल रहे हैं, हजारों बच्चे मॉक टेस्ट देते हैं। आप भी मॉक टेस्ट दीजिए, आप भी मेहनत करिए। वादा है इन 19 से 20 दिनों में आपके सरकारी बाबू बनने तक का सफर पूरा होगा। मैं फिर से कहूँगा, तुम भारत माँ के वो वीर सपूत हो जो सबसे ज़्यादा मेहनत करते हो और अपनी माँ से ज़्यादा भारत माँ से मोहब्बत करते हो। इस मोहब्बत को कम मत होने देना, इस जोश जुनून और जज्बे को कम मत होने देना। बस यही लाइनें मैं कहूँगा कि जज्बा जंग लड़ने का रुक नहीं सकता, जज्बा जंग लड़ने का रुक नहीं सकता है, जब तक खून में हलचल तिरंगा झुक नहीं सकता है, जब तक खून में हलचल तिरंगा झुक नहीं सकता। प्यारे बच्चों, आप सभी को जय हिंद, जय भारत, हिंदुस्तान जिंदाबाद। थैंक यू वेरी मच।